Hi guys, welcome to Manual Education. Today we will talk about Hotel Management NCHM CET JEE 2023 preparation. Complete information we will look at in this video, like eligibility criteria, important dates, paper pattern, selection process, complete syllabus with respect to all these section, cutoff kya rahega aapka and top colleges. So ye video thoda sa lengthy hone wala hai because lots of information we will be discussing. So do watch this video very carefully. And अगर कुछ समझ में नहीं आएगा तो वापस से rewind करके video को देख लेना. Do share this video to all your friends, those who are targeting for the NCHM CET JEE 2023 and seeking admission into the top IHM colleges. Alright. So without wasting time, let's start the video. Before I proceed ahead, let me tell you about the batches at Manuver we have launched. Live class batch and classroom, both the batches we have launched. So if you are Mumbai based, want to join us for the classroom coaching, you can call our team at Dadar Center, Borivali Center and Vasai Center for the classroom coaching. And if you are not Mumbai based, outside Mumbai, Maharashtra, Pan India, कहीं भी हो आप, तो आप live class join कर सकते हो. So to join the live class, you can contact our team on this number 8828581454. And this is what the complete curriculum which you will be getting for your preparation. Okay, so agenda is very clear. If you are preparing for NCHM CET JEE, your target has to be top IHM colleges. Okay, so your admission will be totally dependent on your rank. Kya rank aapki aayegi NCHM CET JEE mein, score ke basis pe hi aapko admission milega. Okay, so to join the batches, you can contact on the given number. Details I have mentioned in description, kindly check the description. If you want to get call back from our team, our counselor, so registration form ka link maine description diya hua hai, kindly fill your details. Okay, so let's move ahead. So let's have a little bit overview about the NCHM CET. So iska full form jo hai wo National Council for Hotel Management and Catering Technology. 1982 mein ye setup hua tha, autonomous body hai. Baad mein ye change ho ke 84 mein Ministry of Tourism ko transfer ho gaya tha and renamed ho gaya tha NCHM CET JEE. Under this you will be getting 21 central government institute, 25 state, 1 PSU, 26 private and 14 food craft institute. Theek hai, so ye thodi information hai, go through kar lena aap. Next is about the program and the competition. So the program name is BSc Hospitality and Hotel Administration bol sakte ho. 3 years ka aapka program hai ye, which is offered by the NCHM CET and IGNOU. Okay, jointly number of seats jo hai wo 12000 plus hai aur competition jo hai 32000 plus. Okay, ab isme top IHM like Mumbai, Delhi ho gaya aapka, Bangalore, Goa ho gaya, to in sab ke seats 1000 ke andar hi hai. Theek hai, so if you want to get into the top IHM colleges, तो उसके हिसाब से आपको रैंक लेके आना होगा आपके NCHM CET JEE के एग्जाम में. एंड दिस इज व्हाट द प्रोग्राम करिकुलम, काइंडली गो थ्रू ऑल दिस थिंग. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया. सो अगर आपको NCHM CET JEE का एग्ज़ाम लिखना है, ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल 12th पास होने चाहिए आप, या तो फिर 12th इक्विवेलेंट कोई डिग्री होगी आपके पास तो आप लिख सकते हो. English has to be the mandatory subject. Candidate appearing for the final year examination or waiting for the result, they can also apply. तो अगर आप इस साल अभी 12th स्टैंडर्ड में हो, ठीक है, और आपका एग्ज़ाम 2023 मार्च अप्रैल में होगा, तो भी आप ये एग्ज़ाम लिख सकते हो. अगर आपका 12th कंप्लीट हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आपका 12th कंप्लीट नहीं हुआ है, वो भी साइमल्टेनियसली चल रहा है, तो आप दोनों एग्ज़ाम की प्रिपरेशन साइमल्टेनियसली कर सकते हो. ठीक है, एज वाइज अगर आप जनरल कैटेगरी में फॉल होते हो तो 25 ईयर्स अपर एज लिमिट है टिल 1st of July 2023. अगर आप एस सी एस टी पी डब्ल्यू डी में आते हो तो एज लिमिट होगी 28 ईयर्स 1st July 2023. सो मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो 25 ईयर्स, तो उसके अंदर ही आपकी एज होनी चाहिए अगर आपको NCHM CET JEE का एग्ज़ाम लिखना है. ठीक है, सो बेसिकली 12th पास बच्चे की एज क्या होगी, रफली 17 to 18 ईयर्स. ठीक है, तो 25 ईयर्स मैक्सिमम उन्होंने दिया हुआ है. ठीक है, तो उसके अंदर आपकी एज रहेगी तो यू कैन राइट दिस एग्जामिनेशन. लेट्स टॉक अबाउट दी पेपर पैटर्न. सो ओवरऑल 200 क्वेश्चन विल बी गेटिंग, 180 मिनट्स का टाइमलाइन आपको मिलेगा, और एग्ज़ाम जो होगा वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, ऑनलाइन आपका कंप्यूटर पे एग्जाम होगा. और अगर क्वेश्चन राइट है तो 4 मार्क्स मिलेंगे, क्वेश्चन रॉन्ग है तो -1 नेगेटिव है. ओके, सो सेक्शन वाइज आपका मैथमेटिक्स न्यूमेरिकल एबिलिटी बोलो 30 क्वेश्चन यहाँ से आएंगे, लॉजिक 30 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस 30, इंग्लिश 60 क्वेश्चन, सर्विस एप्टीट्यूड 50 क्वेश्चन. सो ओवरऑल ये इंटू 4 कर लो, 120 मार्क्स, ये 120 मार्क्स, एंड दिस इज इंटू 4 240 मार्क्स, एंड दिस इज इंटू 4 200 मार्क्स. सो ओवरऑल 200 क्वेश्चन इंटू 4 800 मार्क्स का आपका ओवरऑल पेपर होगा. सो पर क्वेश्चन यू विल बी गेटिंग 4 मार्क्स, बट इफ द क्वेश्चन इज रॉन्ग तो आपके जो 4 मार्क्स है वो तो जाएंगे ही जाएंगे, और -1 भी होगा. तो पूरा एक क्वेश्चन अगर रॉन्ग करते तो पूरा -5 आपके जाने वाले हैं. तो मेक श्योर जो क्वेश्चन आप प्रिपेयर कर रहे हो अच्छे से प्रिपेयर करो, एक भी क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम में रॉन्ग नहीं होने चाहिए, ये लेवल पर आपको प्रिपरेशन करनी है. ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट दी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन विथ रिगार्ड्स टू दी सिलेबस. सो पहला सेक्शन जो है मैथमेटिक्स,
50-60% जनता का स्कोर मैथ्स में नहीं आता है बिकॉज मैथ्स वीक है, या तो मैथ्स से डर लगता है, दे हैव अ फियर और द फोबिया फ्रॉम द मैथ्स, या तो फिर कॉन्फिडेंट ही नहीं है मैथ्स को लेकर के, टेंथ के बाद ही मैथ्स छोड़ दिया था, या तो फिर ट्वेल्थ में भी मैथ्स कमजोर था, एक्स वाई जेड. ओके, सो दिस इज व्हाट द कॉमन प्रॉब्लम विद द मेनी ऑफ द स्टूडेंट. टू ऑल ऑफ देम आई हैव अ सिंपल एडवाइस, बेसिक कैलकुलेशन पे आप पहले काम करो, उसके बाद आपका टॉपिक वाइज कंसेप्ट, फिर प्रैक्टिस करो क्वेश्चन एंड फिर टेस्ट लिखो और रिविजन. ये 5 स्टेप में आपको मैथ्स की प्रिपरेशन फॉलो करनी है. ये आपका डिटेल टॉपिक है जो कि आपको प्रिपेयर करने हैं एग्जाम को लेकर के. इफ़ यू हैव ज्वाइन मेन्यूअर वेदर लाइव क्लास और द क्लासरूम, सेम टॉपिक विल बी कवर्ड और आपका जो लेक्चर होगा वो बेसिक से चालू होगा टिल एडवांस वर्जन. ओके, एंड यू विल बी लर्निंग मेनी शॉर्टकट ट्रिक्स, बिकॉज बिना शॉर्टकट के तो एग्जाम निकलेगा ही नहीं आपका. ओके, तो शॉर्टकट पता होना चाहिए, ट्रिक्स पता होना चाहिए, ऑप्शन से क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए. बिकॉज आपका ये 12th एकेडमिक की तरह एंट्रेंस एग्जाम नहीं है, ये आपका एप्टीट्यूड है जहाँ पे आपका कॉमन सेंस, लॉजिकल स्किल, योर मैथमेटिकल स्किल, ये सारी चीज़ें टेस्ट होगी. सो यू शुड बी क्विक इनफ टू सॉल्व द क्वेश्चन बिकॉज एग्जाम में आपके पास टाइम नहीं होगा क्वेश्चन को लेकर के. ठीक है, सो एक क्वेश्चन सॉल्व करने में 40-45 सेकेंड बहुत हो गया, मैक्सिमम 1 मिनट का टाइम, उसके बाद टाइम स्पेंड नहीं करना. तो ये लेवल पे अपने को प्रैक्टिस करनी है. ठीक है, नेक्स्ट इज लॉजिकल रीजनिंग. ये आपके डिटेल टॉपिक है लॉजिकल रीजनिंग. लॉजिकल रीजनिंग 3 पार्ट में डिवाइडेड है, एक तो आपका ट्रेडिशनल लॉजिक, उसके बाद एनालिटिकल लॉजिक, फिर वर्बल क्रिटिकल. ठीक है, सो इसको लेकर के आपको कंप्लीट शॉर्टकट पता होना चाहिए सो दैट यू कैन सेव योर टाइम, और जहाँ जहाँ पे टाइम लगने वाला है वहाँ पे आप टाइम स्पेंड करो. जैसे एनालिटिकल में आपका टाइम लगने ही वाला है, जितनी मर्जी लगा लो आप. ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए अपने पास टाइम होना चाहिए. तो इसको लेके अप्रोच लर्निंग इज़ इम्पॉर्टेंट, और वर्बल क्रिटिकल को लेकर के अंडरस्टैंडिंग. तो ये डिटेल टॉपिक है जो आपको प्रिपेयर करना है इफ़ यू आर टारगेटिंग फॉर द टॉप IHM कॉलेजेस. सो प्लीज़ पॉज द वीडियो एंड मेक द नोट ऑफ ऑल दिस टॉपिक एंड प्रिपेयर फॉर द सेम. नेक्स्ट इज इंग्लिश. दिस इज द हाईली वेटेज टॉपिक, यू कैन से 60 क्वेश्चन × 4 240 मार्क्स के लिए आएगा. सो वोकैब आपको प्रिपेयर करना है, ग्रामर आपको प्रिपेयर करना है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, पैराग्राफ जंबल, ये सारे क्वेश्चन प्रिपेयर करने हैं. ये डिटेल टॉपिक है. सो इंग्लिश अगर आपकी अच्छी नहीं है, हिंदी मीडियम से हो, वर्नाकुलर मीडियम, मराठी मीडियम, गुजराती, वॉट एवर मीडियम यू बिलोंग टू, सो सबसे पहले आपको न्यूज़पेपर आज से ही चालू कर देना है विदाउट फेल. न्यूज़पेपर में page 1 पढ़ना है, अपडेट विद द करंट डेटा, करंट अफेयर्स, जिससे आपका GK भी अच्छा होगा, और एडिटोरियल पेज. ठीक है, page number 6 आपको पढ़ना है द हिंदू का. अभी द हिंदू कौन सा पेपर आप पढ़ सकते हो, द हिंदू या तो फिर इंडियन एक्सप्रेस. ठीक है, ये दो में से कोई भी न्यूज़पेपर रेफर करो, और एडिटोरियल में भी आपको नए नए वोकैब मिलेंगे. न्यूज़पेपर रीडिंग से आपकी रीडिंग स्पीड, कॉम्प्रिहेंशन स्किल, जिसको अंडरस्टैंडिंग स्किल बोलते हैं, वो कैब, ग्रामर, सब चीज़ें इंप्रूव होगी. बट अगर आप रीडिंग नहीं करोगे तो डिफिकल्ट है इंग्लिश के सेक्शन में स्कोर लाना. ठीक है, तो दिस इज़ व्हाट यू हैव टू डू टू इन्हांस योर इंग्लिश सेक्शन. बाकी आप टॉपिक पढ़ के, प्रैक्टिस करके अपने को वर्कआउट करना है. स्टैटिक जीके एंड करंट अफेयर्स, यहाँ पे 70-80% जनता का स्कोर नहीं आता है बिकॉज उनको पता ही नहीं है हाउ टू प्रिपेयर, व्हाट टू प्रिपेयर एंड फ्रॉम वेयर टू प्रिपेयर. ठीक है, सो दैट इज़ व्हाई एट मेन्यूअर वी विल बी गाइडिंग यू, गिविंग यू द कंप्लीट स्ट्रैटेजी फॉर द जीके. Second thing, you will be getting the complete static and current affairs topic wise videos and handouts also you will be getting, और आपको ebooks मिलेगी. ठीक है, but GK ऐसा topic है जो पूरा पढ़ के हो गया ये कभी नहीं होगा आपका, because it is like a sea. तो अगर आपको कोई बोल रहा है मेरा GK पढ़ के हो गया है, तो दो चीज़ हो सकती है, या तो वो ओवर कॉन्फिडेंट है, या तो उसको सिलेबस नहीं पता. ठीक है, तो GK में आपको मैक्सिमम रिसोर्सेज गो थ्रू करने हैं बिकॉज क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है. बट हाँ, जो जो कंटेंट आपको यहाँ से मिलेंगे, मैनुअल लेक्चर से मिलेंगे आपके क्लासरूम या लाइव, और जो आपके पोर्टल पे है, उतना अगर आप करते हो तो काफ़ी डिसेंट लेवल पे स्कोर बनेगा, एंड द गाइडेंस विच विल बी गेटिंग फ्रॉम दी मेंटर्स और द फैकल्टी, यू कैन से. सो ये आपके टॉपिक प्रिपेयर करने हैं स्टैटिक एंड करंट अफेयर्स दोनों को लेके. ठीक है, एंड फाइनली लास्ट सेक्शन इज नथिंग बट द सर्विस सेक्टर. दिस इज द हाईली स्कोरिंग सेक्शन, यू कैन से. आराम से 50 में से आपके 45+ कहीं नहीं गए मिनिमम. ठीक है, तो ये बहुत ईजी सेक्शन है, कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन दे विल बी आस्किंग. सो इस सेक्शन को लेकर बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है. द सेशन जो भी आपके लेक्चर्स होंगे, जो आपके मॉक में क्वेश्चन है, सेम टाइप के क्वेश्चन आपको एक्चुअल एग्जाम में मिलेंगे. तो मेन्यूअर का मॉक जो है वो एक स्टेप टफ है कम्पेयर टू द एक्चुअल NCHM CET JEE एग्जामिनेशन. अगर आपने इतना लेवल पे प्रिपेयर कर लिया, मॉक लिख लिया, टेस्ट लिख लिया, सो यू विल बी डेफिनेटली हिटिंग दी गुड स्कोर इन दी एग्जामिनेशन. तो माइंडसेट तो यही लेके चलो कि या तो मैं टॉप करूंगा NCHM CET JEE के एग्जाम में, इधर आई विल गेट IHM मुंबई और IHM दिल्ली, और ये सब चीज़ डिपेंड करेगा आपका स्कोर, रैंक क्या आ रहा है एग्जाम में. ओके, नाउ नेक्स्ट इज टॉप कॉलेजेस एंड व्हाट आर द कट ऑफ यू कैन एक्सपेक्ट विद रिगार्ड्स टू द कॉलेजेस. ओके, सो IHM पूसा विच इज नथिंग बट IHM दिल्ली, IHM मुंबई, बैंगलोर, गोवा, ये टॉप 4 है आपके, followed by other IHM. So kindly go through all the IHM.
सो आइडियल स्कोर आउट ऑफ 800 अगर आपका 700 प्लस आ रहा है तो आप विन विन सिचुएशन में हो फॉर श्योर, ठीक है। रैंक वाइज लेस देन 200 की अगर रैंक आती है आपकी तो IHM पूसा फॉर श्योर है, लेस देन 500 की रैंक है तो IHM मुंबई, लाइकवाइज लेस देन 1000 की रैंक है तो बैंगलोर गोवा के लिए आपका कॉल डेफिनेटली आ जाएगा फॉर दी एडमिशन, ठीक है। सो कोशिश करो आउट ऑफ 800 आपका जितना डिसेंट स्कोर आ सके, सो जितना जल्दी आप आपकी प्रिपरेशन चालू कर रहे हो उतना बेटर होगा आपकी स्कोर को लेकर के, और आपकी प्रिपरेशन भी स्मूथली चलेगी, ठीक है। अगर आप 12th एस्पिरेंट हो तो आपको बोर्ड का भी एग्जाम प्रिपेयर करना है, साइमल्टेनियसली आपको NCHM सिटी JEE पे भी फोकस करना है। सो दोनों प्रिपरेशन को साइमल्टेनियसली लेके चलो, ऐसा नहीं कि NCHM सिटी की प्रिपरेशन लास्ट में करूँगा, वो गलती नहीं करना है। अभी जिस दिन मेरा ये वीडियो देख रहे हो आज ही टॉक टू आवर काउंसलर एंड स्टार्ट योर प्रिपरेशन विदाउट एनी डिले, ओके। नेक्स्ट इज नथिंग बट योर सेलेक्शन प्रोसेस। सो एक बार आपका रैंक आ गया, अच्छा स्कोर आ गया, उसके बाद आपका काउंसलिंग प्रोसेस चालू होता है जिसके अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है NTA की वेबसाइट पर, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो आपका एग्जाम कंडक्ट करती है, और ये सारे प्रोसेस आपको फॉलो करने होंगे, ठीक है। सो वंस यू क्लियर द एग्जामिनेशन वी विल बी ऑल्सो गाइडिंग यू हाउ टू प्रोसीड अहेड फॉर दी एडमिशन, उसको लेके बिंदास रहो। बट सबसे पहले मैटर करेगा आपका रैंक क्या आ रहा है, आपका स्कोर क्या आ रहा है NCHM सिटी JEE के एग्जाम में, ओके। सो दैट्स ऑल दिस वीडियो गाइस, इन केस इफ यू वांट टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन फॉर द ईयर 2023 एंड 24 की भी बैचेस लॉन्च हो गई है, सो यू कैन कॉन्टैक्ट आवर टीम ऑन दिस नंबर लाइव क्लास ऑनलाइन को लेकर के। अगर आप मुंबई बेस्ड हो तो क्लासरूम सेंटर पर विजिट कर सकते हो, बोरीवली वसई एंड दादर। ऑल डिटेल्स आई हैव मेंशन इन डिस्क्रिप्शन ऑल्सो, काइंडली चेक द डिस्क्रिप्शन एंड डू सब्सक्राइब आवर सेपरेट यूट्यूब चैनल विच इज नथिंग बट मेन्यूअर होटल मैनेजमेंट एंट्रेंस, जहाँ पे आपको होटल मैनेजमेंट स्पेसिफिक ही वीडियो मिलने वाले हैं। टेलीग्राम इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी कनेक्ट हो जाओ, बिकॉज यहाँ पे एग्जाम के अपडेट नोटिफिकेशन GK वाले क्वेश्चन क्विजेस वोकैब ये सब चीज़ें डेली बेसिस पे पोस्ट होती है, तो आपको वो भी बेनिफिट मिलेगा वंस यू ज्वाइन आवर सोशल मीडिया हैंडल्स। सो इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, काइंडली चेक द डिस्क्रिप्शन एंड ऑल दी ऑनलाइन प्रोग्राम लिंक ऑल्सो is mentioned in the description, so kindly check the description and do share this video to all your friends, those who are targeting for the top IHM colleges for their career. All the very best, thank you.